morning students, how are you all? Today is 25 July 2020 and day is Saturday. First we are going to start with English. Sound of A. हम क्या पढ़ रहे थे इंग्लिश में? A sounds. Yes, open your notebook, पेज नंबर 1. कल जो हमने पढ़ा था उसे वापस से एक बार रिपीट करते हैं. BAT बैट, CAT कैट, FAT फैट, HAT हैट, MAT मैट, RAT रैट, BAG बैग, TAG टैग एंड FAN फैन. आज हम इससे आगे वाले साउंड पढ़ेंगे. यस, रिपीट विथ मी. MAN मैन. मैन की स्पेलिंग क्या होती है? MAN मैन. TAP टैप. TAP टैप. टैप की स्पेलिंग क्या होती है? TAP टैप. SAD सैड. SAD सैड. सैड की स्पेलिंग क्या होती है? SAD सैड. नेक्स्ट क्या है ये? पेन. PAN पेन. PAN पेन. पेन की स्पेलिंग क्या होती है? PAN पेन. बैड. BAD बैड. BAD बैड. बैड की स्पेलिंग क्या होती है? BAD बैड. नेक्स्ट DAM डैम. डैम की DAM डैम. वैन. VAN वैन. वैन की स्पेलिंग क्या होती है? VAN वैन. डैड. DAD डैड. DAD डैड. जैम. JAM जैम. JAM जैम. CAP कैप. कैप की स्पेलिंग क्या होती है? CAP कैप. मैड. मैड मीन्स पागल. मैड की स्पेलिंग MAD मैड. MAD मैड. फैक्स. FAX फैक्स. फैक्स की स्पेलिंग क्या होती है? FAX फैक्स. MAP मैप. मैप की स्पेलिंग MAP मैप. पैड. PAD पैड. पैड की स्पेलिंग PAD पैड. वैक्स. WAX वैक्स. WAX वैक्स. वैक्स की स्पेलिंग क्या होती है? WAX वैक्स. अगेन रिपीट विथ मी. MAN मैन. TAP टैप. SAD सैड. PAN पैन. BAD बैड. DAM डैम. VAN वैन. DAD डैड. JAM जैम. CAP कैप. MAD मैड. FAX फैक्स. MAP मैप. PAD पैड. WAX वैक्स. ये सारे साउंड्स आपको लर्न करने और अपनी नोटबुक में